شرط پینٹ شرط ملکہ زندہ ہے او پینٹ شرط ملکہ نہ ہوا ہم خود اس کو مر اس نے کیا نقصان ہونا کہ ملکہ جڑی بڈھی جانی ہے ملکہ تو یہ بڈھی ہوتا ہے نا پھر ہم اس کو پتہ لگ جائے کیونکہ ہم اس کا یہ ہمارا کام ہے نا وہ جو بڈھی ہوتا ہے پھر ہم اس کو دیکھ رہے گا اس کا چہرے کو اے بادشاہ دیکھ ہے کھڑا دیکھ ہے یہ بادشاہ بچے دینا یہ بچہ انڈا ڈال اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں اسرار احمد صدق نے یوٹیوب چینل اپنا پیارا ٹھالا امید کر رہا ہوں تساں سارے بھن بھرا خوش باش ہو جتھا بھی ہو اسنے تا مسکرانے ہو اج اسا موجود ہیں ملوٹنے ایریے وچ ایتھے اسا آئے سی ہاں تے کیا نچلی سائیڈ ایک ماہیاں دا فارم سی اے ہان صاحب ایک ہونا تے نچلی سائیڈ ڈیرا رکھیا ہوا ماہیاں دا تے اساں میں جلدی تساں اج دسنے ہاں کہ او جڑا فارم ہے اس نے متعلق معلومات کی نے ہان صاحب کولوں تے جڑی شاید نہیں مکھی ہونی اس نے متعلق پوچھنے ہاں کہ کتنے سال زندہ رہ سکنی ہے باقی بھی جڑی معلومات ہی ہان صاحب پوچھاں تے ہن اساں جلدی نیچے تے اتھے جڑی تے ہان صاحب نے ڈیرے تے اتھے ابھی تے انہاں نال گل بات کرنے ہاں جی ماڑے بھنوں تے پرواں نیچے آئی گئے تے ہان صاحب جنہاں نے ماہیاں نا ڈیرا رکھیا سی تے میں چلو انہاں نال گل بات کرنے ہاں اس وقت تساں انہاں نے جڑا یہ ڈیرا بنایا ہونے اتھے موجود ہی اندر بیٹھے ہوئے ہیں جناب تے انہاں نال گل بات کرنے ہاں السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم جی کیا حال خیر ہے وعلیکم السلام ٹھیک ٹھاک ہاں سنو شکر الحمدللہ نام تو ہمارا موسیٰ خان ہے جی ہم کوڑے رہنے والا ہے پشاور کا پشاور ٹھیک ہے جی یہ مقام مکی کا کام کرتے ہیں تقریباً 30 سال سے ٹھیک ہے ابھی ہم اس کے کام میں ہے تقریباً 10-12 پاروں میں ادھر کشمیر علاقے میں لائے ادھر رکھے گا کسی جگہ پر ڈیرا رکھا تھا کڑے مہینے سے نہیں پائے کشمیری جا بس تقریباً 1 مہینے اتنا ادھر گزرتا ہے پھر جائے گا سیالکوٹ میں نہیں کڑا مہینہ ہونا جڑا کڑا سیزن ہونا تھا یہ بلوچا کا سیزن ہے بلوچا تقریباً 3 مہینے میں بعد 4 مہینے پہ یہ پلائی کا سیزن ہے نا اس سیزن پہ ہم ادھر آیا اچھا جب سیزن نہیں ہوتا ہے پھر سیزن سے ہم نہیں آ جاتا ہے ہم سیزن پر پیچھے اوپر چل جائے گا کیونکہ ہم مکی کا کام سب سیزن کے ساتھ ہے اس کو ہم خوراک دیتا ہے چینی خوراک دیتا ہے اور چینی اور کیا خوراک ہے چینی سے علاوہ چینی سے علاوہ اور ہم کوئی چیز نہیں دیتا ہے اس کو یہ خالص ہونا ہے یا فارمی ہونا یہ مکی جی مکی فارمی ہے اچھا جی جڑا شہد وصول کیتا جانا سی بس شاید تو ہم نکل جاتا ہے ادھر سے اس کا بڑا مارکیٹ ہے پشاور میں ادھر ہم بیچتے ہیں لوگوں کے ساتھ مطلب بات کرتا تھا اس کا کیا ریٹ ہونا اس نا ریٹ تو ابھی اس کو پتہ نہیں 15,000 ہے 20,000 ہے 18,000 ہے 16,000 ہے اتنے پلائی کا ریٹ ہوتا ہے ایک ڈبے نا ہونا یا سارے نا نہیں ہم تم نے ایک من کا بات کیا ہے اچھا ایک من کا 18,000 16,000 15,000 اتنا بیچتا ہے اور کلو کے تقریباً 400-500 روپے ادھر ہم سے خریدے گا ہم کلو کو نہیں بیچتے ہم بس جتنا ہو سکتا ہے تو 10 من 15 من 20 من 50 من اتنا ہم ادھر لیڈر ہے بڑا ہم اس کے ساتھ بات کرے گا ہم نہیں پیسہ دیتے بس کام اس کو تو سن نے پیچھا کوئی بڑا لیڈر ہے جڑا کام کرائی رہا ہے کیوں نہیں 200-300 بندے زیادہ زیادہ لکھوں کر مارکیٹ ہے ادھر دکان ہے بڑا یونین ہے اس کا پرمٹ ہے اس کا ہم تو ایسا نہیں مطلب تو یہ چیز نہیں 3 لاکھ سے زیادہ فارم ہے پاکستان میں کشمیر نے اندر فروخت کرنے ہوگا نہیں کشمیر میں ابھی تک میں کسی کے ساتھ فروخت نہیں کیا تھا اگر تو ہم کسی کو دیتے ہیں مطلب کلو کیا ایسا تو ہم فری دیتے ہیں وہ یار دوست ہوتا ہے نا اور ہم پیسوں کا میں کسی سے ابھی تک نہیں دیا کہ ہم تم نے پیسہ ہم کو دیو یہ کلو تم نے دے نہیں ہمارا تو یہ فارمی مکی ہے یہ ایک ڈیزائن مکی ہے فارمی ہے استرلیا والا بھی ہے کوئی چین والا بھی ہے کوئی اٹلیا والا بھی ہے ہمارا یہ تو یہ مکی اٹلیا والا ہے اور ہم یہ فارمی مکی ہے اس سے بغیر ہم اور مکی جنگلی والا ہے تو یہ پیٹی میں نہیں رکھا سکتا ہے وہ زندگی پیٹی میں نہیں کرتا تھا وہ بھاگ جاتا ہے وہ تو جنگلی ہے نا اور یہ مکی ہے جو یہ درخت میں زندگی نہیں کرتا تھا بس ایک دن میں ایک درخت پر بیٹھتا ہے پھر اس دن سے اگر تو پیٹی نہیں مل جائے پھر دوسرے دن میں دوسرا جگہ جا پر جاتا ہے اگر تو ادھر پیٹی نہیں ملتا ہے پھر تیسرے جگہ میں تیسرے دن پر جاتا ہے ایسے ایسی طرف گرتا پھرتا ہے اور اگر پیٹی مل جاتا ہے اسی طرح جب واپسی ہم اس کو پیٹی میں ڈالتے ہیں پھر اس کو
काम शुरू करता था बच्चे का और सब कुछ काम करता था बस इसलिए हम। मक्की कितने दूर जानी है जड़ा रस किन्नी है? 3 किलोमीटर जाने। अच्छा जी, कड़े किस्म रस किन्नी मक्खी? जब पुल होता है ना उस पुल से जो इसका मिठाई होता है उससे लाता है, जो मिठाई नहीं होता है उस पुल में बैठता ही नहीं। अच्छा जी, तो अंडे कितने देनी है मक्खी एक शायद में? अंडे तो हर दिन देता है और तो ये अल्लाह का फतेह है कि इस दिन में एक दिन में कितना अंडा देता है, मतलब एक दिन अगर तो पक्का खाली होता है ना तो इंशाल्लाह 1000 तक अंडे डालता है। जी, इंसान की बीमारी होनी है जी, तो कड़ी बीमारी पर शायद चंगा होना? सब बीमारी की दुनिया अल्लाह ताला को जिस बीमारी होता है उसमें अच्छा है। अच्छा, अगर बंदा पतला होता है ना उसमें ठंडा पानी पर चाहिए तो उसको पीने का सियात देता है, जो अगर बंदा मोटा होता है उसमें गर्म चाय कावे के साथ खाता है फिर थोड़ा पतला करता है वो सेहत हाजमा सब कुछ इसके साथ अच्छा हो सकता है। शायद गर्म होना ठंडा? जी गर्म है, गर्मी खाना चाहिए नहीं? गर्मी तो ठंडी पानी में खाना है फिर अच्छा है। हाँ ठंडी पानी में अगर इसकी खाई नहीं हो गर्म चीज़ अभी गर्मी गर्मी ज़्यादा खाना अच्छा नहीं इसका, क्या उसको ताकत में ज़्यादा। हम कल इधर भाई के पार में थोड़ा खाया ना बस थोड़ा दला मारा तकलीफ किया, ज्यादा इसका ताकत ज़्यादा है। अच्छा, कितने दिनों बाद इसे वापस मुकम्मल तैयार हो जाना है इस मक्की में? जब हम तो 2 दिन बाद कटाई करता था, 2 दिन बाद तारीख कितना है? आज कितना तारीख है? 11 तारीख, 22 तारीख में फिर भी इंशाल्लाह सेट हो जाता है, 12 हो जाता है। 11 दिन है? हाँ 11-12 दिन में, हाँ इतना टाइम पे लगता है इसको फिर सेट कर। और सब गल दसो जिला डेरा तो खन्ने होते बाकी मक्खी होनी है किस तरह कवर करनी है? बस हम तो ये इसी तरह करते हैं ना, जब शाम हो जाए ना फिर ये वापस ये आ जाता है, इसका ये पेटी घर है, इस घर में ये मुँह है इसका, जब ये अंदर जाता है शाम से बाद सब अंदर हो जाता है फिर इसको हम बंद करें, ये सब आया तो अंदर आ जाता, हम इसको लोड करते हैं गाड़ी में रखेगा फिर गाड़ी भरेगा उस गाड़ी में दूसरी जगह पर जाता है उधर हम इसको पीटी वापस गाड़ी से लाएगा ज़मीन पर रखेगा, फिर उस टाइम सुबह होता है ना रोशनी होता है सूरज होता है उसी टाइम में वापस ये गेट खोल जाता है वो मक्की बाहर आ जाता है, तो देख रहा है कि ये जगह तो दूसरे जगह हम आया है उधर जगह नहीं जो हम कल देखा है, थोड़ा इसको जहन में खुद काबू करता है कि हम किसी तरफ जाते हैं दूसरे पेटी में हम नहीं जाते, ये सीखेगा फिर वापस ये सब इधर गिरता फिरता है कि जो भी उसका पेटी पसंद आ जाए कि ये हमारा पेटी ये पेटी में वापस जाता है, फिर उधर काम करते हैं दिन में जाता है गिरते फिरते ज़मीन पर पुल पर सब कुछ लाते हैं इधर से बच्चों के लिए, और जो शाम आ जाते हैं जिधर होता है ये वापसी उधर से आ जाता है इधर वापसी खुद घर में आ जाता है। जी मलका होनी है उसने वाले दफा मलिका तो इसमें एक मलक है एक पेटी में, जो अगर तो इस पेटी में 3 पेरम मक्की होता है तो एक बादशाह है इसका, अगर तो 10 पेटी मक्की होता है 10 पेरम मक्की भी होता है वो भी उसका एक बादशाह है, ये सब पेटी में तकरीबन 12,000 मक्की आ जाता है, ये पेटी अंदर में एक पका नहीं 10 पके लोग रखेगा, ये पका ना इसी तरह पका, ये हम तो निया बनाया फिर इसको हम सीधा इधर रखेगा फिर उसको वो खुद घर बनाता है बच्चों के लिए फिर इसमें बच्चा डालते हैं, अभी तो इसका सीज़न है ना पुलाई का सीज़न है माकू के लिए, बच्चा भी डालते हैं बच्चा भी करेगा अंडे भी जाते कर और माकू भी लाता है। तो इस बात कितनी मलकाइयाँ मलिका इस पीटी में ये तकरीबन 128 मलिका हमारे साथ है, एक पेटी में एक मलका होता है, हम वो मलका जो हम इसके ये बच्चा अलग किया ना आधा से, अभी हमारे साथ 65 मलका जिंदा है, वो 65 मलिका है ना वो हम खुद उसको मर है क्योंकि उसका उम्र ज़्यादा है पुराना था, तकरीबन किसी मलिके ने 2 साल उम्र तक ये पहुंच गया किसी ने 3 साल और 3 साल से ज़्यादा उम्र इसका नहीं बादशाह का, और जो मक्खी है ना छोटा वो 40 दिन 45 दिन 10 दिन 12 दिन बस इतना उम्र है उसका, मर जाता है
और बच्चा करता है फिर भी ज़्यादा हो जाता है, फिर भी मर जाते हैं, फिर भी ज़्यादा हो जाते हैं। बस इसी तरह ज़िंदगी ये फार्मी मक्की काम भी करता है। इसका क्या नुकसान होना कि बल्का जड़ी बुढ़ी जनी है मलिका, तो ये बूढ़ी होता है ना फिर हम इसको पता लग जाए, क्योंकि हम इसका ये हमारा काम है ना, वो जो बूढ़ी होता है फिर हम उसको देख रहे हैं, उसका चेहरे को हमको पता लग जाता है कि इसका उम्र 2 साल है, इसका उम्र 1 साल है। तो उसकी मारने नहीं क्या वजह है? मारनी तो हम इस वजह से, तो वो अंडा नहीं करता है, जो अंडा करता है सब बच्चा निकालता है, वो मादी नहीं निकला है, वो नर निकल जाते हैं, उसकी अंडा करता है, वो मल का भी आम मारेगा, उसको हम पकड़ेगा मतलब उसको ठीक है वो मर गया। वो दूसरा भी ये खुद बनता है 15 दिन में अंदर अंदर, ये पसंद करेगा कोई अंडा इसको पसंद आ जाए ना, ये मक्की का पिटी में जो होता है, कोई अंडा इसको पसंद आ जाए उस अंडे में इसको बाचा बनाते हैं, मल का बनाते हैं, वो मलका जो है ना वो उसका घर बड़ा है, ये छोटा मक्की है ना वो तो उसको घर छोटा है। जब एक पके में मल का ना होता है और पीटी में 10 मलिका भी वो बनेगा, 15 भी बनेगा, 20 भी बनेगा, 4 भी बनेगा, जितना ये बना है तो पीटी में उसको भी एक मलिका फिर पसंद करेगा और जितना मलिका और इस पीटी में वो सबको मराएगा, खुद मक्की वो पकड़ेगा उसको भी मारेगा, दूसरा भी पकड़ेगा उसको भी मारेगा। जुले हाँ जो हान साहब माही रखा वा वो दसने जुड़ी है तो गलबात करने इन्होंने दसने कि जनाब एक कड़ी किस्म माही आ जी माड़े भेन का प्रोग तक ही सकने पूरा बंदोबस्त करी उड़ा हान साहब अस की कैब दी है जाली ली तो हम अस जुले माही दसने चेक कराने तो मन भजन दे मौजूद है कैमरे भजन दे पिछों चेक कराने ये जनाब तक ही सकने ये सारा माही है जिसने मतलब हाँ साहब असें दसिया भी आ मालूमात दी इन्हें माशाल्लाह काफ़ी तादाद में इतने ये डब्बे ले हुए ये तकरीबन 4 डब्बा है या इतने तो उन्होंने तुम्हें कि माशा ने डब्बा खोली चेक करा सा तो बाकी जो मालूमात ही हाँ साहब की इंसान है वो आपू इसी चेक करा सकता कि माही तो हम उस चेक कराने तो चलो पंजे चेक कराने तकी सकने माही अस कड़िया भारा काफी आ मैं सोचा हो लाया तकी सकने दसी सकने जनाब ए माही आ दिखना ए तक इस साइड तकी सकने जो माही डी उड़ा किस्म होनी माहियां नी ये सब एक डिजाइन है एक डिजाइन होता है हां एक डिजाइन इटली वाला है तो पक्का माही जड़ा इन जो कड़ा आया
ये पक्का वा फुल कितने टाइम ये तैयार हो जाना? इंशाल्लाह रोजे में तैयार हो जाएगा। अच्छा अभी तो क्योंकि इसमें हम से उधर दंगली पुल नहीं जी आने का टाइम हमारा उधर ज्यादा मक्की मार गया है, पुलिस भी नहीं छोड़ा है। हमारा गाड़ी भी वापसी किया उधर 20 पेटी मार गया हमारा, तकरीबन 1,60,000 नुकसान था। अच्छा तो फायदा कितना होना इसने जो? बस फायदा नहीं है अभी आठ सीजन में, जो ये नुकसान निकलेगा फिर भी अच्छा। माशाल्लाह बस हमारे से मतलब ऐसे तरह किसी बंदा ने जो अच्छा काम करता था ये नया पुरम बनाया तो इस घर ये जब उन बना दिया जी जी ये दो दिन आ गया हमने इसको सीत दिया, अभी देखो इसको घर बनाता है खुद। अच्छा घर बनाई रहा? हाँ ये घर बनाता है फिर इसमें अंडा डालता है, अंडे से बाद फिर इसमें माकू डालता है। चलो ये जरा उनको और तैयार कर दिया इंशाल्लाह। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बस क्या करें यार हमारा भी मजबूरी है, छोटा छोटा बच्चा हम छोड़ा है उधर से खाने का भी प्रॉब्लम है ना जब तक तो। ये पक्का हुआ फूल? जी ये पक्का हुआ फूल, बच्चा भी पका है और शाद भी पका है। ठीक है मां ये नर है नर इनर है ना बाचा नहीं बाचा हम तुमको देखा है ये नर आइए नर है हम तुमको इधर तो बाचा भी थोड़ा छुप छुप करके ये सब बच्चे अभी निकला है ए बादशाह देख है कड़ा देख है ये बादशाह ये बच्चे देना ये बच्चा अंडा डालता है। अच्छा ये बच्चे बाकी सारे सेने होने? हां सर देख है ना बादशाह जी। हां ये इसका बादशाह है। ठीक है ठीक है जी। इसका उम्र है ना 3 साल तक। अच्छा इसकी उम्र 3 साल है? इसकी उम्र 3 साल तक जाता है और मक्की का उम्र है ना इसका उम्र थोड़ा है 45 दिन उम्र है, 40 दिन उम्र है और 50 दिन तक, इनसे ज्यादा उम्र है इसका नहीं। अच्छा फिर ये मर जाएगा दूसरे बच्चे निकल जाता है, वो भी मर जाए तीसरे भी निकल जाता है। ऐसे महीने में 2 दफे बच्चा डालता है ना 20 दिन से अंदर अंदर ये निकल जाता है। फिर काम है ना क्या करता है भाई जान इधर और कोई जमीन दुकान शुकान नहीं अपने जगह नहीं, बस गरीबी मजदूरी करता है तकलीफ ज्यादा है। अच्छा 8 साल हमको तकरीबन 2,61,000 नुकसान किया बस मैंने बोला चलो अल्लाह दे। जी माड़े भेनों तो भ्राओ अज की वीडियो की असं तुसें की जरा खूबसूरत माहियाना डेरा इसी आखी सकने माहियाना फार्म है ते दस्या आ खान साहब जेडे अपने एरिए आए थे कश्मीर अंदर उन्होंने माहियाना डेरे लाए हुए माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है माही खान साहब तुम्हें झाकी कराया माशाल्लाह ते बड़ा मजे ना माही है ते हूँ इंशाल्लाह अगली वीडियो मुलाकात होती पर साढ़े चैनल पर जो नमें भैन भ्रा उन्होंने गुजारिश करेंगे साढ़े चैनल की सब्सक्राइब करो शेयर करो लाइक करो बैल आइकन बटन दबो ताकि अगली वीडियो नोटिफिकेशन लभी जाए। तो
ते मजीद अच्छे अच्छे वीडियो कोशिश करने थोड़े सामने आने रहा साड़ी वीडियो की फुल वाच करा करो ते हूँ इंशाल्लाह अगली वीडियो मुलाकात होती है। मीता कैमरामैन पाएगी तो पूरी उम्र मुस्लिम की दुआएं याद रखो ते अल्लाह सोने नमाज़ है।